दोस्तों ये जेडेक्स ड्राई कफ सिरप है। इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनामाइन मैलिएट नाम की दवा होती है। इस दवाई का उपयोग सूखी खांसी में राहत देता है। यह दवा गले को ठंडक देती है और यह बिना बलगम वाली खांसी के लिए उपयोग में लाई जाती है। यह गले की खराश में भी फायदा पहुंचाती है। इसका उपयोग 2 चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के साथ और डॉक्टर की सलाह के अनुसार कर सकते हैं।